ऐसा देखें एज ऑफ नाउ ऐसा कुछ नहीं आगी। आगी। आगी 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 है भविष्य का भविष्य का कोई नहीं कुछ कह सकता राइट एज ऑफ नाउ अभी कुछ नहीं है भविष्य का कोई नहीं कह सकता है मैं अगर जाऊंगा तो आपको बता के जाऊंगा देखिए अजीत पवार जी आदरणीय अजीत पवार जी के साथ तो हमारे रिश्ते आज से नहीं पच्चीस तीस तीस साल से प्रपुल जी से सुन से इे जी से सभी से रिश्ते हैं तो इसका मतलब थोड़ी के रिश्ते तो अक्रॉस पार्टी लाइज होते हैं

भविष्य में तो क्या? तो क्या? सर, सर, नहीं नहीं, नहीं, क्या है देखिये भविष्य में क्या हो सकता है कोई मैं एस्ट्रोलॉजर तो हूँ नहीं मतलब भविष्य में हर शख्स अपना निर्णय ले सकता है अपने कॉन्शियस के हिसाब से आज सुबह पूछा गया संजय राउत से कि बाबा सिद्धि की आजित्व ग्रुप में जा सकते हैं तो फिर ये खबरें चल रही हैं अगर वो गए तो जो मुस्लिम वोट है यहाँ के वो विभाजन होंगे और बीजेपी को इसका फायदा होगा बीजेपी को सपोर्ट कर रहे हैं आप किस तरह से देखते हैं क्या कहना चाहते हैं देखिए संजय राउत जी बड़े सीनियर नेता रहे हैं ऐसा तो मुझे भी अड़तालीस साल हो गया कांग्रेस में फोर्टी एट अब कौन किस समाज का कितना ख्याल रखा है इसमें मैं टिप्पणी नहीं करना चाहूंगा इस बहस में जाऊंगा तो संजय राउत जी को जवाब देना भारी पड़ जाएगा आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं तो अगर वो इस तरह की टिप्पणी ना करे तो बेहतर होगा क्योंकि कौन किस अपना देश जो है सर्वधर्म समाज का है और अगर ये कहेंगे कि मुस्लिम समाज क्या कहा मुस्लिम समाज में विवादन हो जाएगा विवाद विबा... अब वो देखिए विवादन होगा मैं तो आई बीन उनका उनका तरीका इस तरह का सोचना है मेरा तरीका सोचना अलग है तो हर आदमी अपने अपने तरीके से सोचता है मैं अपने तरीके से सोचता हूँ पहले अगर आपको तो तो जा ये पता है तो आप उनको पता होगा तो आप उनको बताइए मैं आज कांग्रेस में हूँ और आज मेरा ये बोलना मतलब जो चीज होती है मैं पक्ष में रखता हूँ और आई एम अ वेरी ब्लंड पर्सन मतलब ब्लंड पर्सन का मानना ये है कि मैं साफ लफ्जों में मेरे पक्ष के अंदर ये चीज़ें जो भी चीजें होती है इसी में रखता हूँ और इसके लिए मैं मुझे खामियाजा भी भोगना पड़ता है अगर मैं कहूंगा कि भाई आर नॉट द राइटिंग ऑन वॉल तो हकीकत में वो है तो वो चीज़ मैं पक्ष में रखता हूँ आपके सामने रखना मैं ये वक्त नहीं है नमाज का वक्त हो रहा है मैं समझता हूँ अभी ये वक्त नहीं है मगर ठीक है पार्टी है पार्टी में अलग अलग लोग अलग अलग तरीके से सोचते हैं और जिस तरह मैं समझता हूँ हो रहा है मुझे खबर कहाँ से आई आप लोग तो बड़े एक्सपर्ट हो बत... रही है पंद्रह लोगों की पंद्रह कहाँ जा रहे हैं बता दीजिए आपको जीज़ा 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 आपको बीजेपी में जाएगी मैं अजीत पवार में जा रहा हूँ ना आपके हिसाब से चलो ठीक है कम अज कम अजीत पवार जी जो है काम करने में हमने देखा है जब वो उप मुख्यमंत्री थे ना तो भी उनके आमदार का काम होता था तो दूसरे जूनियर मिनिस्टर के पास भी जाते थे तो एक सक्षम नेता है काम करने के लिए और अपने आदमियों के लिए काम करते हैं अपने लोगों के लिए काम करते हैं और खड़े रहते हैं और एक आम आदमी को एक नेता को एक आमदार को एक नगर सेवक को हमेशा ऐसा होता है कि कोई ऐसा नेता हो जो तुम्हारे लिए खड़ा हो तो जो लोग उनके साथ है मैं समझता हूँ खुशकिस्मत है अजित पवार की तारीफ तर... तो, तो हर पक्ष करता है कर था। था। मैं समझता हूँ एक नाथ शिंदे जी जब नाराज होकर जब हटे थे तो भी फ्लोर ऑफ द हाउस में उन्होंने कहा था कि सुबह साढ़े छह बजे से अजित पवार लग जाते काम पे कहा था कि शायद आपने देखा होगा तो मैं समझता हूँ इसमें कोई मैं ऐसी चीज नहीं बोल रहा हूँ जो लोगों को पता नहीं है इज अ वर्क रिजल्ट ओरिएंटेड लेकिन इस तरह की कुछ चर्चा हुई आपको राज्यसभा विधानसभा विधान परिषद में भेजने के लिए अजित पवार अगर आप लोग कह दोगे तो शायद भेज देंगे

जहाँ बांधनी है पूरे तालुकाज में तो वो हिसाब से लोगों का फ़ोन आने लग गया जब पता चला मुझे मुझे तो इसका इल्म नहीं है कि कहाँ हुआ क्या हुआ और मेरे वरिष्ठ कांग्रेस के ने, नेता लोगों ने भी मुझसे पूछा मेरा एज ऑफ नाउ ऐसा कुछ है नहीं पर जब अभी हुआ भविष्य का तो कोई बोल नहीं सकता तो मैं आपको इसका बता दूंगा मैं स्पष्ट सांगणार जेव्हा सांगायच्या होणार मी तुम्हाला खास स्पष्ट सांगणार जेव्हा होणार मी तुम्हाला स्पष्ट सांगणार आणि असं नाही सांगणार की आता जात आहे आता सांगणार आता नगर असा हुआ तो सर या अपवा आहे किंवा काय हा नंतरचा भाग असेल मात्र पक्ष प्रवेशा रे अभी तो अफवाही होगा ना मैं इसको अपवाई समझूंगा ना अगर अभी तुम्हाला निमंत्रण दिले पक्ष प्रवेश आपको बोल दू क्या तो फिर कुछले कुछ तो रखना पड़ेगा ना नहीं अच्छी, आ, निकल है, था था था। हमारे लिए हर रोज अच्छा होता है कोई ऐसा मुहूर्त नहीं होता है Because क्या जमीन से जुड़े हुए लोग हैं तो हमारे लिए हर रोज मुहूर्त होता है जैसे कि आपको मैं कहा कि हम 77 के कांग्रेस कोई छुपी बात so, so, नहीं है फ्रॉम दी स्टूडेंट लाइफ तो एंड इट्स बीन लॉन्ग जर्नी चर्चे ना फोन बातचीत चालू है मतलब करते हैं लोग फोन जो जो मेरे वरिष्ठ लोग हैं उनसे मैं बात कर रहा हूँ तो छुपा थोड़ी हो मतलब। आप लोगों के भी बहुत मेरे मित्र लोगों का फोन आया आपका भी तो आया था सुबह नौ बजे राइट फ्रॉम इंडिया टीवी व्हाट्सएप सो इट इज बात ना फोन दिल्ली में सबको, मतलब अभी आज खरगे जी हमारे पिता सामान है और मतलब मैं समझता हूँ सबसे मतलब कितना उनका वो है योगदान है इस पार्टी में